Hello children, you've been doing questions of properties of determinants so far, and we've done till question number 10 of exercise 4.2. We'll continue with question number 11 onwards in this video. Some children have doubts in question number 7 and question number 9. That also will be taken up later on in this video. So let's start with question number 10 of exercise 4.2. Question number 10 तो हो चुका है. Question number 11, first part, it's determinant of a minus b minus c, 2a, 2b, so in the second row we have 2b, b minus c minus a, 2b, and third row we have 2c, c minus a minus b. We have to prove equal to a plus b plus c whole cube. So let's prove it using the properties of determinants. And it's not mentioned that without expanding is not mentioned. So we can expand when the determinant entries are simpler. We can expand also. Because if without expansion, nahi likha ho, because there are some children who have said that question number 7 of assignment mein without expansion likha tha. But kuch textbooks mein, the textbook that I am having, NCERT की है, but इसमें question number 7 में without expansion नहीं mention किया है. तो मैंने इसीलिए last video जो बनाया था उसमें question number 7 में expand कर दिया था when the entries became simpler. But अगर question number 7 में in some books it is mentioned कि question number 7 में property expansion नहीं करना है, तो we will discuss how to do question number 7 in that case without expansion also in this video. चलिए अभी question number 11 का first part कर लेते हैं proof. Right hand side we have to prove equal to a plus b plus c cube. Left hand side, let's say this is delta. So we begin our answer with the left hand side. We can see just all the knowledge up till far you have about solving questions on properties of determinants. You must have seen that we simplify the entries either by adding the rows or by columns. Or sometimes we find a common factor, we take a common factor outside that particular row or a column. Or sometimes if I add all the rows and add all the columns, if the sum is same along the row or and along the column, then that also we can do. So these are some of the tricks that we have learned so far in solving a determinant. Let's see which one is applicable here. If we add all the rows, what do we get? See, if we add all the rows, on adding all the rows clearly, do we get the sum same? A plus 2B plus C. Ab total agar dekh lijiye, iska sum jo aayega, A plus B plus C aayega. This is all rough work. We're just seeing the sum of all the rows. Sum of all the rows is coming same or not. 2A minus A plus B plus C. Likewise, we add the, from the last column, all the three elements of the rows, all the elements of the three rows, we get A, 2A minus A, plus 2B minus B, plus C. So when we add all these rows, the sum total we get is same. So this is one of the indication that we can start our answer this way. Or if you add the columns, do you get the sum of all the columns same? Wo bhi aap try kar sakte ho, check kar sakte ho, same aata hai, so you can continue that way also. But I think aap check karke dekhe, 2a plus a 3a aa raha hai, plus 2a plus 2a plus a 5a aa raha hai, minus b minus c, aur yahan pe kitna aata hai? Do we get 5a minus b minus c? No. So that means the sum of all the columns is not same. So here we will add all the rows, because on adding all the rows, the total is coming same. So let's begin our answer this way. We add all the three rows. So how will we write this operation as row 1, row 2, row 3 added, applying this operation in row 1. What do we get? The elements of row 1 are going to change, and they will become A plus B plus C, because the sum of all the rows, we have seen the, on adding all the rows, the total is coming, was coming out to be A plus B plus C. That's what we have written over here. Here also A plus B plus C. Then A plus B plus C, likhne ke baad, remaining two rows mein koi changes nahi hai, toh we note it down as it is.
Now there's a common element in the first row. We can take it outside the determinant. And the first row of the determinant is entirely 1 now. And that is a very easy work for us. It's very, very easy when we have entire one row or entire one column having same entries. Now, yeah, zeros create karna bahut easy hai. Zeros create ho jate hai, toh determinant ki entries aapko pata hai, bahut had tak aapko simple mil jata hai result. So, yeah, your work becomes very simpler if the zeros, if there are maximum zeros in a determinant, along a row or along a column or anywhere in the determinant. So, yahan pe hamare paas whole row, first row mein 1 hai, so we can create 2 zeros. So, we can just take the difference of any 2 columns. Zeros create karne aapko row 1 mein, the difference of 2 columns karne padenge. Column 2 minus column 1, to yahan pe column 2 mein 0 kar lete hain. And then we apply column 3 minus column 1, to yah column 3 mein bhi 0 ho jayega. Wo aapki choice hai ki aap 0 kahan karna chahte hain. Yahan bas do, aapko first row mein kahin bhi 2 entries mein 0 chahiye. You can have 2 zeros in the column 1, column 2 entries. Or column 2, column 3, like the way I am doing here. Choice is up to you. Aapko 2 zeros create karne hai. So let's see what do we get after doing this step. So the left hand side now, a plus b plus c is a common factor which we have to keep noting. Some people I saw in the assignment forgot to note the common factor in some of the steps. Well, that's not right because you are carrying a wrong answer in the next step. So common factor, don't forget the common factor. 1. The first column no changes. We are making changes in column 2 and column 3. So column 2 minus column 1 0. Then column 2 minus column 3 here it is minus B minus C minus A. 2C minus 2C 0. 1 minus 1 0. And then here also 2B minus 2B 0. So you can check out for yourself. Are we getting the same result? Are we getting the right result? C minus 2C minus C minus A minus B. So after doing all this, this is what we are getting. And here right inside hai hamari, to hum isko right inside ko alag se kar lete hai note so that we can see our right inside, left inside is going to, should come equal to the right side. So this is what we are getting after doing these two column operations. You can check the result, is right or not. Always check the answer after performing every operation so that you do not commit mistake anywhere. Otherwise, at the end, you will have a trouble if you do not get left hand side equal to right hand side. So it's good to check after every step or after every operation you are performing. Have a check. Have a check of the step. So ye check karne ke baad, let's see what do we check karna to kar lijiye abhi maine check c3 minus c1 kar lete hain ek bar c3 minus c1 c3 minus c1 minus theek hai 0 my this is b minus c3 minus c2 2b minus 2b 0 yes it's coming side theek hai similarly c2 minus c1 bhi bar check kar lete hain it's right so you also do check all these steps simultaneously that reduces your work also in the end if the answer is not coming right and also ensures that your answer is coming correct. Mother, you won't have any trouble in the end. So let's see, ab hamare paas kyunki first row mein maximum zeros hai, even last column mein maximum zeros hai, so you can expand along first row or last column, choice is yours. So I'm expanding along first row. And then first row ke along expand kara, uska cofactor kya hoga, positive hoga, even position mein hai. तो कोफैक्टर्स करें सॉल्व तो कितना आता है इन दोनों का प्रोडक्ट लिया हमने तो माइनस बी माइनस सी माइनस ए इनटू माइनस सी माइनस ए माइनस बी ऑफ डायगनल एलिमेंट्स तो वैसे ही जीरो है तो लिखने की जरूरत नहीं है सो ए प्लस बी प्लस सी माइनस कैन बी टेकन कॉमन फ्रॉम बोथ द ब्रैकेट्स आउटसाइड तो वी गेट ए प्लस बी प्लस सी वी कैन चेंज द ग्रुपिंग्स बिकॉज एडिशन में ग्रुपिंग मैटर नहीं करती सो वी कैन डू सो हियर एंड सो व्हाट डू वी गेट माइनस हमने बाहर निकाल लिया यहां से भी माइनस बाहर निकाला एक माइनस यहां से भी बाहर निकाला दो बार माइनस बाहर निकाला है तो दो माइनस से क्या हो जाएगा माइनस इनटू माइनस प्लस हो जाना चाहिए सो ए प्लस बी प्लस सी होल क्यूब इज व्हाट वी गेटिंग इज दैट व्हाट वी वांट ऑन द राइट हैंड साइड यस सो लेफ्ट हैंड साइड हैज बीन प्रूव्ड इक्वल टू राइट हैंड साइड सो दैट वॉज एन ईजी क्वेश्चन ऑफ प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंस You go through all the questions or properties of determinants from examples, from the miscellaneous, so that you have your performance, your practice becomes better. With every practice,
you will be able to get the answers very smoothly. So jitna practice karoge, the outcome will be better and better. So next, let's do next question, second part of question number 11. Second part of question number 11 also aap dekhe, similar lines mein kar sakte, second part of question number 11. आपके जो डाउट्स हैं क्वेश्चन नंबर 7 में कुछ बच्चों के, वो भी मैं सॉल्व कर दूंगी अभी विदाउट एक्सपेंशन, कैसे क्वेश्चन नंबर 7 करना है. 11th का सेकंड पार्ट, ओके, सेकंड पार्ट ऑफ 11th इज वी हैव द इंटीग्रल डिटरमिनेंट एज x प्लस वाई प्लस 2z, देन x x एंड इस y y इन द नेक्स्ट एंट्री, z प्लस x plus 2y, then zz, okay, note down the entries, y plus z plus 2x and x. Okay, you can see all the entries of this determinant, and we have to prove it equal to 2 times x plus y plus z whole cube. Let's prove it. The first thing that comes to our mind, like the previous question, common factor dikh raha hai. If you want to find any common factor, if you don't find any common factor, let's go to the second trick that we have, is adding all the elements along the column or along the row. Do we find the sum of all the rows, sum of all row elements or sum of all column elements same? If we find it, we'll follow this approach. Take this, make out. Sum of all the rows is coming same. X plus y plus 4z aa raha hai yahan pe. 2x plus, no, same nahi aa raha hai. Sum of all the rows is not same. So let's go to sum of all the columns is same. X, x, add get 2x plus y plus y, 2y plus 2z. Next, z plus z, 2z, y plus y, 2y plus 2x. Do you find it the same? Z plus z, 2z, x plus x, 2x, and then 2y. See, sum of all the three columns is coming same. It is coming as, if you add all the three columns, you are getting the result as 2x plus 2y plus 2z. You can check it. You can see the sum of all the three columns is coming same. So that means we can go start an answer through this approach. We can add all the columns. So we can apply the column operation here. Applying column 1 mein, column 1, column 2, column 3 ke sari entries add karke, we put the sum in column 1. So the column 1 now becomes 2x plus 2y plus 2z. You can check throughout, it is going to come same. 2x plus 2y, then plus 2z, then 2x again plus 2y plus 2z, and the remaining entries we can note down as it is. Remaining column entries mein koi change nahi hai. Now as it is, aapke paas common factor hai, you have a common factor along the first column, we can take it outside the determinant. 2 times x plus y plus z taken outside the determinant, the first column becomes entirely 1. Remaining entries hum note kar lete hai. और उसके बाद आपको पता है what you have to do. You have entire column 1 as, entire column 1 as 1. सारे column 1 की entries same है. तो zeros can be easily created. Along column 1, we can just subtract any two rows. Row 2 minus row 1, row 3 minus row 1. So let's do this operation and create zeros anywhere in column, two zeros anywhere in column 1. Right hand side, let's note down on the corner, it was 2 times x plus y plus z whole cube. So the determinant on the left hand side, we are solving further. 2 times x plus y plus z. So zeros create karna shuru karte hain. Operations, aap row operations perform karenge. R2 minus R1, applying R2 minus R1. And simultaneously R3 minus R1. So R3 minus R1. So I have just discussed about this in the earlier videos also. Aap do operation, row operations simultaneously perform kar sakte hai, provided jo row first operation mein change ho rahi hai, us row, you can't use that row in the second operation because wo already change, undergo kar rahi hai change. It's already R2 is undergoing change. So you can't use R2 to simplify R3 entries.
that thing you have to remember and keep in mind. So two times x plus y plus z to zero हम create करना शुरू करते हैं. Row one में कोई changes नहीं है. Row two में 1 minus 1 0. Y plus z plus 2x minus x calculation करके देख लीजिए कितना आता है. Y plus z minus x, y minus y 0. Then row 3 minus row 1, 1 minus 1, x minus x 0, z plus x plus y. So after doing all this thing, this is what we are getting. Let's see how we are getting this right result or not. So इसमें आप एक बार देख लीजिए इस एरर हुई है क्योंकि मैंने अभी रो ऑपरेशन करते वक्त जैसे मैं दैट्स व्हाई टेल यू टू चेक योर रो ऑपरेशंस आउटकम ऑफ द रो ऑपरेशन और आउटकम ऑफ एनी प्रॉपर्टी यू आर अप्लाइंग इन एवरी स्टेप. तो मैंने R2 में R2 माइनस R1 किया तो कितना आना चाहिए 1 minus 1 0. y plus z plus 2x minus x तो 2x minus x तो plus x होना चाहिए. तो दैट आई मेड आउट right away from here because I could see the right hand side में 2x 2 times x plus y plus z cube आ रहा है और हमारे पास 2 times x plus y plus z already है यहाँ पे. तो obviously Bryer's determinant की value कितनी आनी चाहिए x plus y plus z whole square. तो we'll get the result equal to the right side. तो ये काम हम अब देख सकते हैं बहुत इजीली यहाँ से भी होता हुआ दिखाई दे रहा है. इफ यू एक्सपैंड अलॉन्ग बिकॉज यहाँ पे कोई ऐसा नहीं लिखा विदाउट एक्सपैंडिंग तो वी कैन एक्सपैंड अलॉन्ग कॉलम वन बिकॉज देर आर मैक्सिमम जीरोज इन कॉलम वन. तो एक्सपैंडिंग अलॉन्ग कॉलम वन वी गेट डिटर्मिनेंट एज. ये तो क्लियरली विजिबल है कि स्टेप के बाद x प्लस वाई प्लस जेड होल स्क्वायर आएगा. वन के अलावा वी एक्सपैंड अलॉन्ग कॉलम वन तो डिलीट द कॉलम वन एंड रो वन. तो प्रोडक्ट ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स देखिए क्या x प्लस वाई प्लस जेड होल स्क्वायर. एडिशन है किसी भी ऑर्डर में लिख सकते हैं एसोसिएटिव कम्यूटेटिव दोनों होता है. तो देखिए आपका रिजल्ट जो आ रहा है कितना आ रहा है इट्स इक्वल टू द राइट साइड एंड इट्स डन. सो दैट्स क्वेश्चन नंबर 11 सेकेंड पार्ट. लाइक वाइज क्वेश्चन नंबर 12 यू कैन डू क्वेश्चन नंबर 12 ऑल्सो ऑन द सिमिलर लाइन्स. आई जस्ट गिव यू अ हिंट एंड देन यू कैन ट्राई द रिमेनिंग स्टेप्स ऑन योर ओन. सो To begin with, this beginning of many of the questions so far, up from question number 11, 10, even 10 onwards, it's been same. Even in question number 12, if you see, the determinant is 1 containing these entries. And we have to prove it equal to 1 minus x square cube. If you just see the, no, not 1 minus x square cube, it is 1 minus x cube whole square. 1 minus x cube whole square. 1 minus x cube whole square. Alright, so let's see the sum of the last, as we did in the last two questions. Sum of all the columns is same. Can add. Yeah, so interesting baat hai, sum of all the rows is also same. So you can begin your answers in two ways. So we can add all the rows or add all the columns, choice up to you. I'm adding all the rows up. Even you can begin by adding all the columns. So whichever way you want to pursue this answer, either way you're going to get the same, our final answer should be equal to the right side. So if I'm adding all the rows, I'm putting the sum in the row 1. What am I going to get? 1 plus x plus x square. 1 plus x plus x square. I have arrangement kar diya. Addition hai to we can use the commutative associative property. So the entire first row has a common factor. We can take it outside the determinant. Remaining two rows as it is. So 1 plus x square taken common. The entire first row is 1. And then you can see जीरोस क्रिएट करना है. ये तो आपको देखो अभी तक आई थिंक दिस इज समथिंग विच इज अ वेरी कॉमन पैटर्न इन मोस्ट ऑफ द आंसर्स ऑफ द प्रॉपर्टीज डिटरमिन्स दैट वी हैव बीन डूइंग सिंस क्वेश्चन नंबर 10 ऑनवर्ड्स 10 11 दिस इज द 12th वन. सो बिल्कुल सेम पैटर्न में जा रहा है आंसर हमारा. दो जीरोस क्रिएट करने हैं. कॉलम 2 माइनस कॉलम 1 करिए. कॉलम 3 माइनस कॉलम 1 करिए. राइट हैंड साइड सॉल्व करते वक्त ये ध्यान देना बिकॉज राइट हैंड साइड में 1 माइनस एक्स क्यूब होल स्क्वायर है. तो मैं बस आपको बता देती हूँ राइट हैंड साइड में क्या है. ये ए क्यूब माइनस बी क्यूब है. तो ए क्यूब माइनस बी क्यूब के फैक्टर्स क्या होते हैं. ए माइनस बी फिर ए स्क्वायर
मतलब वन स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस ए बी। तो आपका जो रिजल्ट है ना राइट हैंड साइड को मैंने थोड़ा सिंप्लीफाई कर दिया है, तो राइट हैंड साइड में ये रिजल्ट आ रहा है। आज इसको सॉल्व करेंगे, दो जीरोस पहले क्रिएट कर लीजिए कहीं भी, क्रिएट टू जीरोस बाय ऑपरेटिंग कॉलम टू माइनस कॉलम वन, कॉलम थ्री माइनस कॉलम वन, एंड देन यू विल फाइंड। देखिए एक फैक्टर तो ये आ ही रहा है वन प्लस एक्स स्क्वायर प्लस एक्स, वो मैच कर ही रहा है। दूसरे जो रिमेनिंग फैक्टर्स आएंगे वो यही आएंगे, वन माइनस एक्स होल स्क्वायर और वन प्लस एक्स स्क्वायर प्लस एक्स। आप चेक कर सकते हैं, यू कैन ट्राई दिस ऑन योर ओन। तो डी आई वाई ये डू इट योर सेल्फ, डू दिस वन योर सेल्फ एज अ प्रैक्टिस वर्क। सो क्वेश्चन नंबर 12 के बाद लेट्स मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर 13th ऑल्सो वी कैन सी। एंड अगेन आप जब देखिए प्रॉपर्टीज ऑफ डिटरमिनेंट्स अभी तक जितने भी क्वेश्चन कर रहे हैं सारे के सारे एल्जेब्रिक एंट्रीज वाले क्वेश्चन हैं, राइट? तो उसमें आपको एल्जेब्रिक एंट्रीज में कुछ कॉमन फैक्टर दिखाई देता है, तो पहला कॉमन फैक्टर निकाल सकते हैं। फिर सम टोटल अगर सेम है तो सम टोटल यू कैन सी कि सम टोटल सम कर लेते हैं कॉलम्स का या रोज का एंड पुट देम इन वन। तो दैट वे आपको एक कुछ हिंट मिल गए हैं हाउ टू सिंप्लीफाई द दीज डिटरमिनेंट एंट्रीज यूजिंग द प्रॉपर्टीज। इफ यू प्रैक्टिस मोर एंड मोर क्वेश्चंस यू विल गेट मोर एंड मोर वेज ऑफ डीलिंग विद क्वेश्चंस ऑफ प्रॉपर्टीज ऑफ डिटरमिनेंट्स। आप सारे एग्जांपल्स कवर कर लेना, कवर ऑल द एग्जांपल्स फ्रॉम योर टेक्स्ट बुक। सम ऑफ द गुड एग्जांपल्स आई विल जस्ट मेंशन इज एग्जांपल 16, इफ यू डोंट अंडरस्टैंड यू कैन आस्क। 15th example के रिस्पेक्ट में मुझे कुछ समझाना है आपको, तो 15th example आई विल टेल यू इन द नेक्स्ट वीडियो। अगर आपको समझ में आए तो 15th example आप कर लीजिए, अदरवाइज 15th example के रिस्पेक्ट में एक प्रॉपर्टी है जो मैंने नहीं कराई है वो प्रॉपर्टी करा दूंगी मैं आपको। एग्जाम्पल 15 आई विल डू इट विथ यू, एग्जाम्पल आप 16 कर सकते हैं ट्राई, 14th example यू कैन ट्राई फ्रॉम द टेक्स्ट बुक, एंड द रिमेनिंग एग्जाम्पल्स और क्वेश्चन ऑल्सो वेरी इजी। जितने भी एग्जाम्पल्स है कवर इट आप, एक्सेप्ट एग्जाम्पल 15 जिसके लिए मुझे एक प्रॉपर्टी मैंने आपके साथ डिस्कस नहीं की है वो मैं डिस्कस करूँगी इन द नेक्स्ट वीडियो। अभी आप देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 13th में क्या करना है हमें, वी टू प्रूव दैट दिस डिटर्मिनेंट इज इक्वल टू 1 प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर होल क्यूब। दिस इज ऑल्सो नॉट टफ, बिल्कुल अगर आप एंट्रीज पर ध्यान दीजिए इट्स नॉट दैट टफ। थोड़ा सा आपको चेक करना कि इसमें हाँ स्टार्टिंग कैसे करनी है। टू स्टार्ट दिस आंसर 1 प्लस ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर और यहाँ पे है 2ab। तो अगर आप पैटर्न देखते जाइए कुछ कॉमन फैक्टर आपको दिखता है, इफ़ यू फाइंड एनी कॉमन फैक्टर एनी वेयर, इफ यू नॉट फाइंड एनी कॉमन फैक्टर देन डू वी फाइंड द सम ऑफ ऑल द कॉलम द सम ऑफ ऑल द रोज सेम और कैन बी क्रिएट जीरोज एनी वेयर। इफ यू कैन क्रिएट जीरोज इन द डिटर्मिनेंट दैट इज ऑल्सो वन ऑफ द वे ऑफ डीलिंग विद द मेकिंग द एंट्री सिंपलर। लेट्स सी व्हाट डू वी गेट हियर। अगर हम यहाँ पे ए से मल्टीप्लाई कर दें, इफ यू मल्टीप्लाई दिस थर्ड रो बाय ए तो 2ab हो जाएगा, यहाँ पे 2a स्क्वायर, यहाँ पे ए से मल्टीप्लाई किया। तो अगर हम यहाँ पे थर्ड रो में थ्रू आउट ए से मल्टीप्लाई कर दें, वैसे इफ यू जस्ट सी एक तरीका तो मैं आपको बताती हूँ ये होगा, क्योंकि हमें अगर राइट हैंड साइड में चाहिए 1 प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर होल क्यूब, दैट मीन्स क्लियरली लेफ्ट हैंड साइड का एक फैक्टर एक क्या तीन फैक्टर होने चाहिए। लेफ्ट हैंड साइड को हम सिंप्लीफाई करें तो हमें क्या फैक्टर्स होने चाहिए, हमारा रिजल्ट क्या होना चाहिए, 1 प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर होल क्यूब 3 times, दैट मीन्स 1 प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर 3 बार आना चाहिए। तो दैट मीन्स 1 प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर कॉमन फैक्टर है इस डिटर्मिनेंट का। अगर अभी नहीं दिख रहा है तो समहाउ वी हैव टू क्रिएट इट। कैसे क्रिएट कर सकते हैं, लेट्स सी। यहाँ पे 1 प्लस ए स्क्वायर है, प्लस बी स्क्वायर नहीं है, तो माइनस बी स्क्वायर में क्या ऐड करोगे कि आपको प्लस बी स्क्वायर मिले। टू व्हाट वुड यू ऐड टू माइनस बी स्क्वायर टू गेट प्लस बी स्क्वायर, ये चेक कर लीजिए। अगर हम 1 प्लस ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर में ये ऐड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 1 प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर अकॉर्डिंग टू द राइट हैंड साइड। सो प्रूव करते वक्त हमेशा राइट हैंड साइड को हम देखते रहते हैं, व्हाट डू वी वांट, वेयर डू वी वांट टू गो टू, व्हाट इज आर टारगेट, दिस इज आर टारगेट नो। सो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कॉलम वन की एंट्रीज में हमें ऐड करना है 2 times बी स्क्वायर, और 2b कहीं पे है, यहाँ पे 2b है यहाँ पे, तो 2b में हमें मल्टीप्लाई करना है अगर बी, तो क्या हो जाएगा, ये माइनस 2b स्क्वायर, हमें ऐड करना है 2b स्क्वायर, तो ये माइनस 2b स्क्वायर होगा। तो व्हाट विल वी डू इज
कॉलम वन की एंट्रीज में हम माइनस कर देंगे कॉलम थ्री की एंट्रीज। ऐसा करेंगे तो क्या होगा, वन प्लस कॉलम वन की एंट्रीज में हमने माइनस किया कॉलम थ्री की एंट्रीज, तो डिटरमिनेंट क्या बन गया। देखिए अगर हम कॉलम वन की एंट्रीज में माइनस बी टाइम्स, नॉट खाली माइनस, माइनस बी टाइम्स, माइनस टू बी वॉज ऑलरेडी देयर, तो प्लस बी सॉरी, तो कॉलम वन की एंट्रीज में हम ऐड करेंगे बी टाइम्स कॉलम थ्री की एंट्रीज, तो माइनस टू बी स्क्वायर हो जाएगा। हमें चाहिए वन प्लस ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर प्लस टू बी स्क्वायर, तो हमें सी वन माइनस बी सी थ्री करना चाहिए, बेस्ट रहेगा सी वन माइनस बी सी थ्री रहेगा, बिकॉज हम कॉलम वन की एंट्रीज में माइनस करेंगे बी टाइम्स दिस, चेक करिए कितना आएगा, माइनस बी टाइम्स किया हमने तो ये जाएगा वन प्लस ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर प्लस टू बी स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा वन प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। चेक कर लीजिए कॉलम वन की एंट्रीज में क्या करना है हमें, दोबारा लिख लेते हैं, तो कॉलम वन एंट्रीज विल सब्ट्रैक्ट बी टाइम्स कॉलम थ्री एंट्रीज, एज अ रिजल्ट ऑफ दिस ऑपरेशन कॉलम वन का जो फर्स्ट एलिमेंट है वो हो जाएगा वन प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, एंड दैट इज वन ऑफ द कॉमन फैक्टर, दैट इज वन ऑफ द फैक्टर ऑफकोर्स दैट इज द फैक्टर दैट इज दैट वी वॉन्ट इन द राइट हैंड साइड अकॉर्डिंग टू द राइट हैंड साइड। सो ये ऑपरेशन करने के बाद कॉलम वन की एंट्रीज में और बाकी एंट्रीज में क्या चेंज आता है, टू ए बी माइनस बी टाइम्स दिस, चेक कर लीजिए कॉलम वन में भी टू ए बी है माइनस बी टाइम्स कॉरेस्पॉन्डिंग एंट्री ऑफ कॉलम थ्री, तो जीरो हो गया, टू ए बी माइनस टू ए बी जीरो। लाइकवाइज नेक्स्ट एंट्री क्या हो जाएगी कॉलम वन की, चेक करिए टू बी माइनस बी टाइम्स दिस, चेक करते क्या आता है, टू बी माइनस बी टाइम्स वन माइनस ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, तो व्हाट डू वी गेट, बाकी दो कॉलम्स में कोई चेंज नहीं करते, बाद में करेंगे नेक्स्ट स्टेप में। सो लेट्स सी व्हाट डू वी गेट आफ्टर सॉल्विंग दिस पोर्शन ऑफ द कॉलम वन, वन प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर जीरो, तो टू बी माइनस बी, टू बी माइनस बी कितना हुआ, बी हो जाएगा माइनस बी ए स्क्वायर प्लस बी क्यू, ठीक है, तो ये 2b माइनस बी वी कैन ऐड ऑन एज बी, यू कैन चेक 2b माइनस बी वी कैन ऐड ऑन एज बी, बी इज अ कॉमन फैक्टर थ्रू आउट, यू कैन चेक दैट, तो b हम कॉमन ले सकते हैं, तो वी कैन टेक b कॉमन, दैट वी कैन डू इन द नेक्स्ट स्टेप, 2ab 1 माइनस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2a एंड देन माइनस 2b 2a 1 माइनस ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, सो लेट्स सी व्हाट आर वी गेटिंग राइट नाउ। तो ये b कॉमन ले लिया हमने लास्ट कॉलम की फर्स्ट कॉलम की लास्ट एंट्री से, तो b कॉमन लेने पे क्या मिलेगा 1 माइनस और यहाँ से प्लस बी स्क्वायर, यू कैन चेक ये ही आता है। सिमिलरली अब यहाँ पे एक जीरो आ चुका है और एक फैक्टर यहाँ से मैच कर रहा है, तो लेट्स सी व्हाट डू वी गेट नेक्स्ट, इन द नेक्स्ट ऑपरेशन व्हाट डू वी गेट इज, यहाँ पर भी कुछ ऐसे ही करते हैं, टू ए बी है, अब नेक्स्ट है हम क्या करते हैं कॉलम टू में यहाँ जीरो चाहिए, या इसको आप कह सकते हैं इस एंट्री में अगर हम ऐड करें ए टाइम्स दिस तो कितना हो जाएगा, इफ वी ऐड टू दिस एंट्री ऑफ कॉलम टू ए टाइम्स दिस एंट्री ऑफ कॉलम थ्री, तो वन माइनस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए स्क्वायर ऐड करेंगे तो कितना आएगा, वन प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, दैट इज व्हाट आवर रिक्वायरमेंट ऑफ राइट हैंड साइड इज, सो वी कैन डू दिस ऑपरेशन कॉलम टू प्लस ए टाइम्स कॉलम थ्री, लेट्स अप्लाई दिस ऑपरेशन कॉलम टू प्लस ए टाइम्स कॉलम थ्री, सो व्हाट डू वी गेट, डिटर्मिनेंट इज इक्वल टू वन प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर टू ए बी, सो ऑपरेशन क्या नोट कर, ऑपरेशन लिख लेते हैं हम ब्रैकेट में यहाँ पे, अगर लेकिन ऑपरेशन इज कॉलम टू में हम कर रहे ए टाइम्स कॉलम थ्री की एंट्रीज एड, सो व्हाट डू वी गेट, टू ए बी माइनस टू ए बी, सी कॉलम टू में हमने टू ए बी है और उसमें हमने ऐड किया ए टाइम्स कॉलम थ्री की एंट्री, तो ये जीरो हो गया यहाँ पे, वन माइनस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर कॉलम वन की एंट्रीज बाकी सेम रहेंगे तो उनमें कोई चेंजेस नहीं है। वाई आई फील इज अ स्ट्रॉन्ग इंट्यूशन कि यहाँ पे कुछ गड़बड़ है, अगर हम ब्रैकेट का टू बी माइनस बी तो बी होगा ठीक है, माइनस प्लस, हाँ इसमें गलती हुई है, देखिए जस्ट सी हमने साइन की गलती की है, देखिए टू बी ब्रैकेट खोलेंगे माइनस बी तो वो तो ठीक है बी हो जाएगा, तो थोड़ा दोबारा ठीक कर लेते हैं, गलती हुई है इसमें, टू बी माइनस बी बी हो जाएगा
ब्रैकेट फर्दर खोलेंगे, माइनस बी माइनस ए प्लस हो जाएगा, साइन चेंज नहीं किया हमने, माइनस बी स्क्वायर हो जाएगा माइनस बी क्यूब। तो अब हम बी कॉमन लेंगे ना अगले स्टेप में, तो इस तरह आ जाएगा आपका ये प्लस, सॉरी माइनस माइनस प्लस आएगा, प्लस बी क्यूब, तो ये इस तरह हो जाएगा। तो बी कॉमन लेने के बाद वन प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर आएगा। सो ओवरऑल ये हमारी लास्ट एंट्री को हम ठीक कर लेते हैं, ये होना चाहिए बी टाइम्स, क्योंकि ये माइनस है बाहर तो साइन चेंज होंगे ना ब्रैकेट के अंदर, टू बी माइनस बी बी, देन टू बी प्लस ए स्क्वायर, ये होगा प्लस बी ए स्क्वायर हो जाएगा। और हमने बी कॉमन लेना थ्रू आउट, तो बी कॉमन लिया तो अंदर ये वन प्लस, सब पॉजिटिव हो जाएंगे अंदर ये, और ये जो माइनस बी था वो टू बी माइनस बी बी हो जाएगा। तो बी कॉमन लेने के बाद देखिए ऐसा होगा, बी टाइम्स वन प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। दिस एरर वी कैन करेक्ट इन द नेक्स्ट स्टेप ऑल्सो, ये तो बहुत अच्छी बात है ना, वन प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर कॉमन फैक्टर आ गया कॉलम वन में। और सेम थिंग वी कैन डू ओवर हियर नाउ, कॉलम टू में जो हम काम कर रहे थे, लेट्स कंटिन्यू विद दैट। माइनस टू ए, दिस इज टू ए बी, माइनस टू ए बी जीरो, हम क्या कर रहे हैं कॉलम टू प्लस ए सी थ्री कर रहे हैं। तो कॉलम टू में क्या है, वन माइनस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, ऐड करें ए टाइम्स दिस, कितना आएगा चेक कर लीजिए, वन माइनस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस ए टाइम्स दिस। इसी की वजह से तो हमने ये ऑपरेशन क्रिएट किया था, तो इस ये क्योंकि बिकॉज ऑफ दिस वन प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर आ जाएगा, इसीलिए हमने ये ऑपरेशन क्रिएट किया था, वन माइनस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस ए टाइम्स दिस इज इक्वल टू दिस, यू कैन चेक। माइनस टू ए, नया एंट्री क्या हो जाएगी कॉलम टू की, माइनस टू ए प्लस ए टाइम्स, इसको बड़े केयरफुली करते हैं अगेन, माइनस टू ए रफ में कर लेते हैं, माइनस टू ए प्लस ए टाइम्स वन माइनस कॉरस्पॉन्डिंग एंट्री ऑफ कॉलम थ्री, ये ऑपरेशन ध्यान में रखिए, कॉलम टू की एंट्री माइनस टू ए है, उसमें ऐड कर रहे हैं ए टाइम्स कॉलम थ्री की एंट्री, तो ये कितना हो गया सॉल्व कर लेते हैं, माइनस टू ए प्लस ए माइनस ए क्यूब माइनस ए बी स्क्वायर। अब जो आपको लगता है इसमें लाइक टर्म्स हैं, ये है माइनस ए हो जाएगा, तो मैं इसको रफ में सिंप्लीफाई करना चाहिए, यहाँ पे हमने ऐसे समझाने के लिए किया है, इसको आप रफ में कैलकुलेशन कर सकते हैं, बिकॉज यू कैन शो दिस एंटायर कैलकुलेशन विद इन द डिटर्मिनेंट, द डिटर्मिनेंट विल बिकम विल नॉट लुक नीट इफ यू विल परफॉर्म ऑल दिस ऑपरेशंस विद इन द डिटर्मिनेंट। सो बाहर कहीं रफ में करके यहाँ पे वी कैन पुट द इन द डिटर्मिनेंट, वी कैन पुट द रिजल्ट डायरेक्टली। सो माइनस ए माइनस ए क्यूब माइनस ए बी स्क्वायर इतना आ रहा है, माइनस ए कॉमन ले सकते हैं थ्रू आउट, तो डिटर्मिनेंट के अंदर क्या आएगा, माइनस ए कॉमन लेने पे वन प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, ठीक है। तो ये आ गया हमारे कॉलम टू की एंट्रीज, इस ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के बाद कॉलम टू की एंट्रीज ये हो गई, जीरो वन प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस ए टाइम्स वन प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। देखिए कॉलम टू में भी ये कॉमन फैक्टर आ रहा है, कॉलम वन में भी एक कॉमन फैक्टर आ रहा है, मतलब एवरीथिंग इज गोइंग फाइन अकॉर्डिंग टू दी राइट हैंड साइड डिमांड्स। सो चलिए कैरी ऑन करते हैं, अभी हम कॉलम थ्री की एंट्रीज में कोई चेंजेस नहीं किए हैं, तो कॉलम थ्री की एंट्रीज को हम एज इट इज उतार देते हैं, माइनस टू बी टू ए वन माइनस ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। अब देखिए कॉमन फैक्टर्स हैं, हमने पहले ही कहा, तो वी टेक कॉमन फैक्टर्स, टेकिंग वन प्लस ए स्क्वायर बी स्क्वायर कॉमन फ्रॉम द correspond this column 1 and column 2 respectively, दोनों में से दोनों में कॉमन फैक्टर है ये, वन प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर बाहर निकाल देते हैं, तो कॉलम 1 में क्या आएगा 1 जीरो बी, कॉलम 2 में क्या आएगा 0 1 माइनस ए। देखिए वन प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर वी टेकन इट आउट साइड, तो दिस इज व्हाट वी आर गेटिंग इन कॉलम 2, कॉलम 1 चेक कर लीजिए, always check the answer because while we are doing sometimes mistakes do happen, but if you are checking your answer often at every step you are, it's very very rare, it's very unlikely that you will go wrong, to check kar lijiye answer, koi problem nahi hai, to we can continue with the result, but ek maine common dono mein se liya hai, column 1 se bhi column 2 se bhi, to kitni baar liya, do baar, ek baar column 1 se baar column 2 se, to yahan pe square aayega, that's the mistake, so common square kar lenge hum log, दो बार लिया ना, कॉलम वन से भी बाहर निकाला है, कॉलम टू से भी बाहर निकाला, इसलिए स्क्वायर हो गया। नेक्स्ट लेट्स सी एनीथिंग एल्स यू कैन सिंप्लीफाई इन दिस डिटरमिनेंट, और वी कैन इवन एक्सपैंड नाउ, चाहो तो आप एक्सपैंड कर लो, अलोंग रो वन यू कैन एक्सपैंड, अलोंग कॉलम वन यू कैन एक्सपैंड, इफ यू फाइंड एनी कॉमन फैक्टर एनीवेयर, कॉमन फैक्टर दिखता है वैसे कहीं पर एनीवेयर यू फाइंड द कॉमन फैक्टर, नहीं है तो एक्सपेंशन कर लेते हैं, लेट्स एक्सपैंड अलोंग द कॉलम वन रो वन, जहाँ भी आपको जिस कॉलम में जीरो दिखते हैं या रो में जीरो दिखते हैं, एक्सपैंड अलॉन्ग दैट, या एक्सपैंड अलॉन्ग रो टू, आई एम एक्सपैंडिंग अलॉन्ग कॉलम वन,
the cofactors of the elements of the column 1. 1 is a even position mein hai, to uska cofactor positive hoga. B hai, B also even position mein, to uska cofactor bhi positive hoga. To 1 ka delete karte hain, to kya aata hai the row and column delete karne pe? Itna aata hai. Let's see what do we get. Cross multiply of product of diagonal elements minus product of off diagonal elements. ठीक है, ये हो गया आपका 1 का कोफैक्टर. यू कैन चेक एंड देन बी का कोफैक्टर पॉजिटिव अगेन. बी का माइनर कितना हुआ, डिलीट द रो एंड द कॉलम इन विच बी लाइज इन फर्स्ट अलोंग फर्स्ट कॉलम एंड थर्ड रो. सो क्या हुआ, 0 प्लस 2b प्लस 2b प्लस लिखना इज नॉट नेसेसरी. सो लेट्स सी व्हाट डू वी गेट, आर वी अबाउट टू गेट द आंसर. एक पोर्शन लिटिल पोर्शन दिख ही रहा है, अंदर ब्रैकेट में सिंप्लीफिकेशन करते हैं. 2a स्क्वायर माइनस a स्क्वायर इज प्लस a स्क्वायर, देन ये माइनस b स्क्वायर है और ये प्लस 2b स्क्वायर है. यस, द फाइनल ईयर जॉब इज डन, वी आर गेटिंग द आंसर इक्वल टू द राइट साइड. सो दैट इज द एंड ऑफ क्वेश्चन नंबर क्यूब हो जाएगा, सॉरी इक्वल टू राइट हैंड साइड. राइट हैंड साइड में क्यूब भी था. चेक कर लीजिए क्वेश्चन नंबर 13th we are over with. So question number 13 over. Question number 14 also you can try out on the same lines. If you are not able to do it, we'll discuss the answer in the next video.